जुहार आपण मैंने देखुन आकाश मीडिया बरपाली पुलिस के मिलला बड़ सफलता केतनी केते परिमाण रो कफ सिरप जबत गला काल बरगड़ एसपी सूचना पाई जे कफ सिरप रो चालान हो बोलकर समान को धरबार के बरपाली पुलिस सक्षम होते आउ 4 जन को गिरफ्त करते गिरफ्त व्यक्ति माने हेले चूड़ाराम सेठ सोहला थाना बनाबिरा गाँव गिरजा शंकर और बिजू गहिर बरपाली थाना बल्लाबाल गाँव प्रमोदपुर सोहला थाना अंतर्गत सोहला थाना पयाड़े रोकबार जड़े बासिंदा पुस्तम मेहर और ठेटिया मेहर सोहला थाना अंतर्गत लोहराचटी गाँव बोली जनापड़ी सामान को 800 बोतल कफ सिरप 20टा नाइट्रोसम टैबलेट गोटे स्विफ्ट DIR कार नंबर OC 17U 9543 आउ 52,340 टंका संगे 4टा मोबाइल फोन जबत कराई। आसुन एसडीपीओ बरगड़ ई बाबत रे काना कहउछन जे जानमा जानिछन कि गतकाली आमर एसपी सर को गोटे रिलायबल सोर्स रू इनफॉरमेशन मिलता जे गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी जार रजिस्ट्रेशन नंबर हूँ OD 17U 9543 रे कफ सिरप चालान होची। वर्तमान जिला पुलिस तरफ दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा कफ सिरप चोरा चालान उपरे से आमको एसपी सर निर्देश रे गोटे स्पेशल टीम गठन होता इन्स्पेक्टर रोजालिन पटेल टीम नेतृत्व नहीं मु सुपरवाइज करी काली आम 6:30 बेले बारंगपाली ब्रिज पाखे नाका लगेलु गाड़ी मानक चेकिंग करूँ वेरिफिकेशन रे आमको से स्विफ्ट डिजायर गाड़ी टिके ओवर स्पीड रे क्रॉस करथिला एनीवे आमे तांको चेस करिकि डिटेन कलु वेरिफिकेशन करिवारु आमे सेथरु प्राय 800 बोतल कफ सिरप आउ तांकर 4 जनकर अक्यूज आमे डिटेन कलु अप्रिहेंड कलु सेमानकर पर्सनल सर्च करिवारु आमको तांकर 52,340 टंका सेमान पाखर मिलला एवं से 4 जनकर 4टा मोबाइल सीज होईची आउ नाइट्रोसन 10 टैबलेट 20टा टैबलेट मिली आउ से परिप्रेक्षी आम आज प्रेस मीट रखीचु आमे काली से गाड़ी रू 4 जन को अभियुक्त को गिरफ्त करूँ चूड़ाराम सेठ गिरिजा शंकर गाहिर प्रमोद पोड़ और पुस्तम एलियस ठेटिया मेहर एवं आमर तदन प्रक्रिया जारी अच्छी आमे सेमानकर एंटीसीडेंट विशेषकर यही निशा कारबार रे सेमानकर संपृक्ति वेरीफाई कर मैंने देखुवे जे गत किछि दिन हम आमे हमर स्ट्रिंग ऑपरेशन को बहुत दृढ़ भाव में कार्यकारी करुचु बहुत कड़ा पदक्षेप नौचु पहर दिन आम गोटे बड़ जो चालाण होता से धरी बहुत ह्यूज अमाउंट रो कफ सिरप मिलता एवं आम प्रतिदिन किसी ना किसी दृढ़ पदक्षेप से एगेन्स्ट नौचु आमे जो माने यही अपराध रे संपृक्त अछंती सेमानकर जो माने रूट कज जो माने एटा को ऑर्गेनाइज वे रे एटा को परिचालना करछंती सेमान पाखरे पहुंची सेमान विरोध में दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करने प्रयास चूड़ाराम सेठ अछंती एटा तांकर सोहेला थाना एरिया रे तांकर घरटा होची बनाबिरा आउ गिरिजा शंकर गाहिर से हमर ए बरपाली PS बल्ला बहाल घर प्रमोद पोड़ंगर घर होची से सोहेला पुलिस स्टेशन एरिया रे आउ पुस्तम जो थेटिया मेहर एंकर लोहरा चटी सोहेला।